दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि कुत्ते रात में रोते व चिल्लाते क्यों हैं? धार्मिक मान्यताओं के आधार पर कुत्ते वह सब देख सकते हैं जो एक इंसान कभी नहीं देख सकता, जैसे भूत, आत्माएं एवं बुरी शक्तियाँ। और ऐसा माना जाता है कि इन्हें देखकर कुत्ते रात में डर जाते हैं और चिल्लाने लगते हैं। और साइंस के अनुसार कुत्ते रात में इसलिए रोते हैं कि कभी कभी यह अपने को अकेला महसूस करने लगते हैं, या फिर कभी अपने दोस्तों या साथियों को संदेश पहुँचाने के लिए ये कुत्ते रात में चिल्लाने व भौंकने लगते हैं। क्या यह इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन आप पहले से जानते थे? कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखे। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूले।